Hello guys, let's now start today about discuss of mechanical ventilator machine. It is an invasive life supporting procedure. Many effect of the cardiopulmonary systems. Goal to the optimize both gas exchange यानी कि हार्ट के और लंग्स के ऑर्गन को स्टेबल करने के लिए हम पेशेंट को इन्वेजिव मैकेनिकल वेंटिलेट करते हैं एंड वो उसके जो गैस के एक्सचेंज को जो गैस है यानी CO2 ज़्यादा हो गया तब भी हम पेशेंट वेंटिलेट करते हैं एंड मिनिमम क्लिनिकली एंड मिनिमम FiO2 एंड यानी कि फ्रैक्शन कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन सैचुरेशन वेंटिलेटर प्रेशर एंड टाइडल वॉल्यूम यानी कि कम से कम उसको हम FiO2 दे करके और टाइडल वॉल्यूम दे करके उसकी पेशेंट की लाइफ को सेव कर सकें। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें।